जी प्रणाम, कहिए। प्रणाम स्वामी जी। स्वामी जी मेरे ना गले में दिक्कत होती है, रात को सोने के बाद गले से खराटे आते हैं। तो खर्राटे के लिए एक तो सोते समय कंठामृत जो गोली है वो मुंह में ले लिया करो, तो उससे कफ की भी प्रकृति है क्या आपकी? थोड़े मोटे भी हैं क्या आप? हाँ जी, मोटा हूँ थोड़ा जी, हाँ। वजन ज्यादा है जी। तो एक तो कपालभाति किया करो और दूसरा उज्जाई ऐसे गले को टाइट करके श्वास भरा और ऐसे भर करके आधा से 1 मिनट रोक के रखा, फिर दाएं नाक को बंद करके बाएं से छोड़ दिया। तो कैसा लगता है कि सांस घुट जाएगा? कोई दिक्कत नहीं। आप भस्त्री कपालभाति कितनी देर करते हो भैया? 10 मिनट 15 मिनट जी। हाँ, 10-15 मिनट कपालभाति ऐसे जितना आप में फोर्स है कीजिए, आप कोई दिक्कत नहीं है। उज्जाई कीजिए और सिंहासन भी करना ये, और सुबह सुबह गोमूत्र पी लिया करो, 4-5 चम्मच गोधन अर्घ वो गर्म पानी में डाल के पी लेना। और कंठामृत जो है वो चूस करके सोया करो आप, खराटे नहीं आएंगे आप। क्या करेंगे? कंठामृत पी के सोना है जी। कंठामृत चूस करके हाँ जी। और बस मुंह में डाल करके सो जाना, तो खर्राटे नहीं आएंगे। कंठामृत चिबाना है जी उसको, है ना जी? हाँ, बहुत बहुत आशीर्वाद आपको। और ये कपालभाति उज्जाई का निरंतर अभ्यास करने से कितने भयंकर खर्राटे, स्नोरिंग, स्लीप एपनिया, सोते सोते श्वास रोकने, सब समस्याओं का समाधान हो जाता है।